Welcome to SK Tech Information. Subscribe now to don't miss all notification for this channel. तो दोस्तों कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी मस्त होंगे और अपने अपने कार्य में जुड़े होंगे। और क्या, तो चलिए, आज कोई टेक्निकल वीडियो नहीं आई है, वीडियो आएगी कल आएगी। आज एक प्रोडक्ट है उसका हम लोग रिव्यू करेंगे, जो खास मैंने अपने काम के लिए ही मंगाया है। आप मंगा सकते हो चाहो तो। तो कल काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है, तो बने रहिए कल हमारे एसके टेक इन्फॉर्मेशन के साथ। कल आएगी टेक्निकल से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो। और आज हम लोग देखेंगे एक कीबोर्ड पीसी में जो लगता है वो जो फ़ोन के साथ है वो कैसे कनेक्ट करना है। लोगों तो वीडियो बनाया हुआ है उसके ऊपर पहले से ही, सगुन जी ने वीडियो बनाया था। तो अभी देखेंगे कि वो कीबोर्ड किस तरह का है, तो चलिए देखते हैं। तो ये रहा वो कीबोर्ड आपके सामने है, जिसके ऊपर एक बॉक्स है। वो बॉक्स किस चीज़ का है वो तो आप सबको पता चल रहा होगा, जो लोग पार्सली या देखने वाले उसको पता चल जाएगा। और चलिए हमको बता देते हैं, ये फ्लिपकार्ट का ही बॉक्स है। दिख रहा होगा। सो ये है वो फ्लिपकार्ट का बॉक्स, और बिना देरी की इसको निकालते हैं डब्बे से बाहर। चलिए तो बाहर करते हैं। और क्या, अरे काफ़ी बड़ी डब्बे, जितने बड़े कीबोर्ड नहीं दोस्तों, कितने बड़े। देख लीजिए किस तरह से निकालने का। अब ये डब्बा कोई काम का नहीं, तो इसको फेंक देते हैं और देखते हैं इसके क्या चीज़। तो ये कीबोर्ड पता चल रहा होगा किस चीज़ का है। ये वैसे जेब्रॉनिक्स का है, और आई होप आपको दिख रहा होगा सामने डब्बे में, क्योंकि मुझे नहीं पता इधर किसमें ना किधर नाम दिखता है, क्योंकि ये पूरा प्लेन है। दोनों साइड से आपको दिखा देते हैं, और ये इधर से भी देख लीजिए। सो इधर से भी देख सकते हो। बिना देरी के ओपन करते हैं इसको, मज़ा आएगा आज। चलिए निकालते हैं। सो इसको सही ओपन हो चुका है, और ये रहा इसका कीबोर्ड। डब्बे में कुछ है क्या, देखते थे डब्बे में कुछ है कि नहीं। तो डब्बे में तो कुछ नहीं है। सो कीबोर्ड इसी तो फेंक देते हैं उधर। और क्या है यार, कुछ नहीं है। ये है रहा कीबोर्ड। प्लास्टिक को बाहर करते हैं और रख देते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर पहले से वीडियो बन चुका है कि कीबोर्ड यूज़ कैसे करना है आपको। फिर आज आपको दिखा देंगे कि OTG के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है। लेकिन चलिए बने रहिए हमारे साथ। तो देख लीजिए कीबोर्ड का जो इस तरह का ही है, और कनेक्ट करने के लिए आपको OTG लेना होगा, जो कि 50 रुपये के अंदर मिल जाती है मार्केट में। लेकिन ये कहना मुश्किल है, आपके मार्केट के हिसाब से मिलेगा ये, लेकिन मुझे 50 रुपये का मिला है। और एक OTG आने वाला है 2-in-1, उसके ऊपर वीडियो आए, जब वो आ जाएगा तो मैं बता दूँगा। और देखिए इसकी वायर्ड की बात करते हैं, तो वायर्ड जो है काफ़ी अच्छे हुए हैं, काफ़ी बड़े भी हैं। फिलहाल ये इसमें लगे हुए हैं, ये जो तार का होता है, और काफ़ी प्रीमियम बटन है इसमें। ये रहा विंडो का बटन। विंडो के बटन पे जो है ये एक निशान बना हुआ है, गोल सा, देख सकते हो ये। और क्या है, कुछ है क्या, नहीं है। तो अब बात आती है कि कनेक्ट कैसे करें। वैसे सगुन जी ने वीडियो बनाया है इसके ऊपर, लेकिन हम आपको डिटेल में बताते हैं। तो डिटेल में बताने के लिए चलते हैं हम अपनी स्क्रीन के ऊपर, फ़ोन स्क्रीन में। और उससे पहले मैं OTG को कनेक्ट कर लेता हूँ अपने कीबोर्ड की वायर्ड से। तो वायर्ड यहाँ रहा मेरा, मैं इससे कनेक्ट कर रहा हूँ। देखते हैं एक हाथ से कनेक्ट होता है कि नहीं, क्योंकि एक हाथ में हमने कैमरा पकड़ रखा है। तो
आई होप हो जाए कनेक्ट। तो ये कनेक्ट हो चुका है फाइनली, कनेक्ट हमने कर लिया इसको। अब क्या करते हैं, अब हम जाते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर और आपको दिखाते हैं कि इसको यूज़ कैसे किया जाता है। और इसकी प्राइस की बात करूँ ना, तो प्राइस मुझे 300 टोटल 299 का मिला। अब के मार्केट के हिसाब से ये मिलेगा आपको। काफ़ी मस्त काम कर रहा है। ये एंटर बटन है, नंबर एंटर काफ़ी अच्छा है, और ये इरावो एंटर। तो चलिए हम चलते हैं स्क्रीन के ऊपर और आपको बताते हैं कि किस तरह से कनेक्ट करना है कीबोर्ड को, और डिटेल में आपको बताते हैं कि OTG कैसे ऑन करनी है और क्या करनी है। तो चलिए चलते हैं अपने स्क्रीन पे। आप देखिए स्क्रीन पे आने के बाद हमें क्या आ जाना है, सेटिंग में चलते हैं सीधे, और सेटिंग में जाके सेटिंग्स, विंडो सिस्टम लॉन्चर, तो सेटिंग्स, कनेक्शन एंड शेयरिंग, ये वॉइस तो सबको पता है कि कौन सी वॉइस है। तो मैं डिजिटल वेलबींग, ये TTS सबको पता ही है, तो मैं बताऊंगा नहीं कुछ। एडिशनल सेटिंग्स, हाँ, एडिशनल सेटिंग आपके फ़ोन में, एडिशनल सेटिंग, सिस्टम सेटिंग, बहुत तरह की सेटिंग होती है। तो चलते हैं इसमें। हाँ, पावर बटन, स्क्रीनशॉट, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, टच, यहाँ पर ना, यहाँ पावर बटन, यहाँ आपको OTG को ढूंढना है, OTG। 1, तो OTG किधर है? गेट रिकमेंडेशंस, OTG connection, get better compatibility with peripheral devices including earphones and USB drives, off, switch, तो इसको ऑन करेंगे, इसको ऑन किए बिना कुछ नहीं हो सकता। फिर ऑन करते हैं, ऑन हो गया ये। और आपके फ़ोन में कई तरह से मिल सकता है, आपको जैसे मिले उसको ऑन कर लीजिए। home, but या तो back, selected, meet, या तो आप सर्च में जाके सर्च भी कर सकते हो, OTG आपको मिल जाएगा। overview, button, तो अब बात आती है कि इसको कनेक्ट करते हैं। तो इसको OTG के साथ कनेक्ट करते हैं, जहाँ हमारा चार्जर लगता है वहाँ पर लगाते हैं OTG। home, button, हाँ, तो चलिए होम कर लेते हैं अच्छे से। back, home, ओके, अब हम लोग OTG को कनेक्ट करते हैं। ठीक है, home, button, सो होम इसने अपने आप बोला है, कर्सर होम पे चला गया। अब मैं इस फ़ोन को इधर रख देते हैं। आवाज़ आपको अच्छे से आ रही होगी। एक मिनट, overview, button, मैं थोड़ा इस फ़ोन को ऐसे, scroll, एक चीज़ हो गया दोस्तों यहाँ पर। तो फ़ोन को show हमने keyboard, यहाँ global पर, search, detected text, keyboard hidden, system, तो आई होप आपको आवाज़ अच्छे से आ रही होगी मेरी। और यहाँ पर स्क्रीनशॉट हो गया, क्योंकि यहाँ पर स्क्रीनशॉट का बटन दिया है। देखिए, इसको जैसे दबाओगे, scroll lock on, scroll lock off, देखो hop, जितने बार दबाओगे screenshot उतने बार window, स्क्रीनशॉट लेता है। तो हम system लोग launcher, अब क्या करेंगे, टॉप बैक मेन्यू खोलने के लिए आपको शॉर्टकट बता दिए गए हैं पहले ही। Alt+स्पेस दबाएंगे, top back menu, और आप टैब बटन से भी ढूंढ सकते हो ये टैब बटन। selected, actions, selected, top back settings, selected, text to speech settings, ये टॉप बैक सेटिंग में चलते हैं हम लोग, selected, top back settings, एंटर कर देंगे, एंटर, सॉरी top back Alt+, settings, हाँ, तो मैं बता दूं Alt+ एंटर दबाना है आपको, लेकिन कभी कभी ये एंटर से ही काम करता है। new features, audio, text to speech settings, 3 of 21, तो चलेंगे कीबोर्ड शॉर्टकट में, sound, custom, cover, rail, general, advanced settings, 16 एडवांस of सेटिंग में 21, एंटर करते हैं। advanced settings, और अब हमें कहाँ जाना है, कीबोर्ड audio, शॉर्टकट में। speak, control, custom, single, element, time, review, typing in, type, touch and hold, keyboard shortcuts, 12 of 15, तो कीबोर्ड शॉर्टकट में चलते हैं। keyboard shortcuts, आगे key map, choose a key map, reset the key map, 3 of 90, तो ये रीसेट द की मैप, ये तो पहले से ही डिफॉल्ट है सारा, तो रीसेट। navigation action, navigate to next item, alt plus arrow right, 5 of 90, reset the key map, 3 of, navigate to previous item, alt plus arrow left,
Navigate to above. स्क्रॉल हो रही है हाँ. Navigate to below item. Alt plus arrow down 8. Navigate to first item. Alt plus CTRL plus arrow left. Navigate to last item. Navigate to next window. Alt plus navigate to next word. Alt plus shift plus CTRL plus arrow right 13 of 90. देखो CTRL जो बोल रहा है ना, ये देखो जो आपको अभी सुना आपने. Navigate to next word. Alt plus shift plus CTRL plus arrow right 13 of 90. CTRL का मतलब कंट्रोल हुआ. कंट्रोल, ये जो कंट्रोल बटन है ये वाला. तो navigate to next word. Alt plus shift plus CTRL plus arrow right 13 of 90. तो अल्ट कंट्रोल प्लस शिफ्ट दबाते हैं और राइट करते हैं. Navigate to देखो next देखो. word. Alt shift C arrow right अब उसी तरह से प्रीवियस जाना है आपको. right arrow देखो. C shift C navigate to previous word. ठीक है, अब आगे देखते हैं. Navigate to next character. Alt plus shift plus arrow right 15 of 90. Navigate to next character. Alt plus shift plus arrow right. Perform click. Alt plus enter 17 of 90. परफॉर्म क्लिक करने के लिए अल्ट प्लस एंटर दबाना है. Perform long click. Alt plus shift plus enter 18 of 90. लॉन्ग प्रेस करने के लिए अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस एंटर दबा दीजिए. Global actions. अब Heading देखो यहाँ 19 of back. Alt plus home. Back. Alt plus backspace. अल्ट प्लस बैक स्पेस से अल्ट, ये सॉरी अल्ट नहीं बैक. Home. Alt plus CTRL plus H 21 of 90. अच्छा, Recent app. Notifications. Alt plus CTRL plus N 23 of 90. तो अल्ट कंट्रोल प्लस एन से नोटिफिकेशन खुल जाता है. आपको दिखा भी देते हैं. अल्ट कंट्रोल प्लस हाँ, तो अल्ट कंट्रोल प्लस एन दबाएंगे. Notification shade. सो नोटिफिकेशन खुल गया. बैक करते हैं. Keyboard shortcuts. सो यहाँ पर Screen recording notification. एक Image. मिनट. Select next reading. Play or pause media. Or सो यहाँ पर मैंने कीबोर्ड की बॉक्स रखा है क्योंकि आपको अच्छे से पढ़ना है इसको, वरना ये थोड़ा अजीब तरह से होता है इसलिए. notification. ठीक है. Notification. Play or pause media. Alt plus shift plus space 24 of 90. सो आपको कोई गाना प्ले करना है या फिर पॉज करना है तो अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस स्पेस. हाँ, स्पेस. फिलहाल कोई गाना चल नहीं रहा हमारे पास. Select next reading control. अच्छा. Alt plus shift plus CTRL plus arrow down 25 of 9. Adjust reading control up. Alt plus shift plus arrow up 27 of 90. देखो Adjust reading control down. Alt plus shift plus arrow down 28 of 90. Capital I. Select previous reading control. Alt plus shift plus CTRL plus arrow up 26 of 90. सो आपको अगर कोई रीडिंग कंट्रोल सेलेक्ट करना है तो अल्ट शिफ्ट प्लस कंट्रोल दबा के सेलेक्ट कर सकते हो. Adjust reading control down. Alt plus shift plus arrow down 28 of 90. Adjust reading control down. Alt plus shift plus arrow down 28 of 90. अल्ट शिफ्ट दबा के डाउन एंड अप एरो से आप वो चीज़ें कर सकते हो जो आप फोन में करते हो स्वाइप अप स्वाइप डाउन से, वही होगा. Increase, decrease, Yeah. increase speech rate. अच्छा. Unassigned 29 of 90. या निशान पता नहीं क्या है. Decrease speech rate. Unassigned. Hide or show screen. Unassigned 31. हम एक काम करते हैं, Hide. Play or pause media. एक काम करते हैं. Play or pause media. Select next reading control. Alt plus shift plus CTRL plus arrow down 25 तो of करके देखते हैं इसको. ओके. words, lines, paragraphs, screen insert, speech, scroll, speech rate. स्पीच रेट हमने सेलेक्ट कर लिया. आप देखते हैं. Select previous reading. Adjust reading control up. Alt plus shift plus arrow up. चलो Speech rate. Speech rate. Speech rate 100%. ये देख सकते हैं. Speech rate 100%. Speech rate 100%. Speech rate 505%. Speech rate 307%. Speech rate 254%. Speech rate 191%. Speech rate 210. Speech rate तो काम कर रहा है ये 191%. अच्छे से. और देखते हैं कुछ करके. Up. Control. Reading. Control. Accessible. Character. Words. Accessibility volume. एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम पे रखा है. Increase. Maximum. Decrease. Increase. ठीक है. ओके सही है. और ये बोल नहीं रहा है. अच्छा, Adjust. Increase speech rate. Other actions. अदर Heading एक्शन में 30. क्या है. Hide or show screen. Other. Read from top. Alt plus CTR.
Read from focused item. Alt plus shift plus CTRL plus enter. Show talkback menu. Alt plus space 35 of 90. तो टॉपबैक मेन्यू के लिए तो इसने बता ही दिया है। Show actions. Alt plus CTRL plus space 36 of 90. अगर आपको कोई एक्शन लेना है, जैसे हम लोग टॉपबैक मेन्यू खोल कर लेते हैं, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? Show actions. Alt plus CTRL plus space 36 of 90. चलिए करके देखते हैं। Alt प्लस कंट्रोल प्लस स्पेस। No menu items. सो अभी कुछ है नहीं, इसलिए ये नहीं बोला। Show installed languages. Alt plus CTRL plus L37 of 9. Search the screen for an item. Copy last spoken. Web navigation. चलिए। Navigate to next button. Alt plus B41 of. Navigate to previous. Navigate to next control. Navigate to next RL. Navigate to previous edit field. Navigate to next focus of. Navigate to previous. Navigate to next graphic. Navigate to previous graphic. सो गाइस आप लोग देख लीजिएगा 11 कीबोर्ड Navigate. कीबोर्ड शॉर्टकट में जाके की कौन कौन से आपको चाहिए। मैं इतना बड़ा बताऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। बैठ सकते हैं। और आपको क्या दिखाएं? चलिए यूट्यूब ओपन करते हैं, क्या पता होता है कि नहीं। तो Money. Internet. Meet. Folder tools. सो फोल्डर गूगल में जाएंगे, ये रहा, Play Store. Folder Google. एंटर करते हैं YouTube. यूट्यूब। YouTube. ठीक है, Cast. अब देखते हैं। Notification. Search. Button. Notifications. Button. ये नोटिफिकेशन है और ये Search. Button. सर्च है। सर्च में कुछ टाइप करके दिखाते हैं। Edit. Selected चलिए। real file. Showing. चलिए keyboard. कुछ सर्च करते हैं। Hold and drag to move toolbar. सो ये अच्छे से बोल भी रहा है, हमें बता भी रहा है कि क्या क्या टाइप कर। चलिए टाइप करते हैं कुछ अब आपके सामने। N. C. S. NCS. NCS सर्च किया, M. U. MU, C. I. हाँ। C. C deleted. खैर मुझे म्यूजिक का स्पेलिंग नहीं आता है दोस्तों, I did. M सॉरी, माफ deleted. करना। Space deleted. और NCS. NCS N. O. No. नो कॉपीराइट सर्च कर लेते हैं। C. O. ठीक है, P. U. U deleted. ओके। Y. Copy. NCS नो कॉपी। अच्छा इतना सर्च करते हैं, देखते हैं क्या आता है। Clear. But select edit suggestion NCS no copyright. NCS no copyright music. चलिए क्लिक करते हैं, एंटर दबाते हैं। Navigate up. ओके, But अब देखो। NCS more option button. Go to chat. Subscribe to no copyright. Action. Playlist NCS copyright. Go to action button 1000 videos. Go to यहाँ पर channel. कोई More option. एक वीडियो Playlist NCS. ढूंढते Go हैं, to क्या पता मिल action जाए। button 889. Top 10 most popular NCS house songs. Hashtag shorts. Hash more action. ये शॉर्ट Got me वीडियो। in my feels bleeding face. Hash and more action. The biggest NCS songs. More. Which one will it be? Add oriented up. Go to channel page. More options. Lost Sky Green Speedy. 2 feet. Sarah Skinner. Video player. चलो इसको Double प्ले tap कर to लेते show हैं हम लोग। options. अब देख You can now skip this ad. YouTube. आपको Sponsor. Skip ad. Download now. Video needs तो एक म्यूजिक हमने प्ले किया है। button. Sponsor PWG. तो यहाँ पर एक ऑप्शन और है, डायरेक्ट स्पेस दबाने से भी ये रुकता है, लेकिन कहीं कहीं पर ही। देखो यहाँ पर ये काम कर रहा है ना। ओके अब देखो 100 and no copyright sounds. Dislike this video. No copyright. अब इसको प्ले करते हैं फिर से। Rages around like an ocean. एक मिनट। तो इससे आपको लेफ्ट एंड राइट एरो से इसको ये कर सकते हो, क्या बोलते हैं, स्लाइडर चेंज कर सकते हो। दिखाते हैं, एक मिनट। ये यहाँ पर Cap. Lost Sky. Expand app. 0 minutes 10 seconds of 3 minutes 35 वो हाँ, seconds. यहाँ से 10 सेकंड आगे पीछे ले जा सकते हो स्लाइडर को। देखो Next. Fast forward. Next video. Next video. Fast forward 15 seconds. Button. Next. Fast forward 15 seconds. Next video. Button. Autoplay enabled. Fast forward 15 seconds.
सो फाइनली ये सारे ऑप्शन आपको मैंने करके दिखा दिया। अब System launcher. होम कर देते हैं, यहाँ से कुछ नहीं है। चलिए किसी के व्हाट्सएप चैट ओपन करते हैं और आपको ये लास्ट दिखाते हैं आप क्या कर सकते हो इससे। तो व्हाट्सएप Ampere. Phone map. Folder Google. Folder tools. तो Folder tools. Off. My Messenger. WhatsApp has 29 व्हाट्सएप ओपन notifications. करते हैं। WhatsApp. ओके, तो व्हाट्सएप हमने ओपन कर लिया यहाँ पर। 11 अब देखो, button. Tech assistant for blind. 11. लेकिन दोस्तों आप बात आती है बैटरी कैसे देखें हम लोग कीबोर्ड से। तो बैटरी देखने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको मैं बताता हूँ। बैटरी देखने के लिए आपको सबसे पहले Capital V. यहाँ पर Capital देखो, V. Victor. बैटरी देखने के लिए सबसे पहले Alt Control 11 hours 34 दबा के minutes and 50. अब देखो यहाँ से Battery 21%. Start battery view. Progress ओ bar. माय गॉड 21% मेरा बैटरी। कोई नहीं दोस्तों, चार्ज कर लेंगे। देखो कंट्रोल प्लस Alt Control दबा के VI Tech World Yeah. 21%. देखो। Tap to pause recording. 21%. Start battery view. Tap off. Home. सो यहाँ पर मुझे समझ आ गया कि कैसे काम करता है। आपको अगर कॉलम चेंज करना है ना, सॉरी रो चेंज करना है तो देखिए Off. VI Tech World 21%. Start ये back. बता। 11 hours 30 21 अच्छा। 20 21 phone signal full. SIM 1 and network speeds. Audio lab not screen recording. 5G. तो ऐसे ही काम करता है। अब हम लोग क्या करेंगे कि कुछ Tap to pause recording. अब देखो। Windows. Off. More option. Line tech. Edge. All about button. Tech assist. ज्योति रोशनी ऑडियो मूवी 9:21 AM. 2 unread messages. सो हम लोग इसमें टाइपिंग करते हैं। टाइपिंग करने के लिए हमने व्हाट्सएप खोल रखा है। तो चलिए टाइपिंग करते हैं कुछ। चलिए शुरू हो जाते हैं हम लोग। ओके, तो N A R Namar. सॉरी, R deleted. A deleted. A हाँ तो S L L deleted. K A R नमस्कार. नमस्कार, ठीक है मैं टाइप किया है। D deleted. A P आप. आप S A देखो B H O deleted. I सब हुई. आप सभी K को, O ठीक है को. A P आप. आप लोग देखो यहाँ पर हम लोग टाइपिंग करें। L O low space deleted. G space देखो लोग हमारे, H M A R A मरे. कितने जल्दी हमने टाइपिंग कर दिया हमारे। अब देखो हमारे मैंने गलत लिखा है, कोई बात नहीं, उसको देख लेंगे बाद में। हमारे YouTube, ठीक है YouTube लिखते हैं, Y O U ठीक है T U B A YouTube. YouTube। तो यहाँ तक इसने लिखा दिया। Editing. नमस्कार आप सभी को आप लॉग मरे YouTube. Edit box. अब इसको क्लियर करते हैं। Space. End deleted. आपको बैक स्पेस बटन को दबा के रखना तो ये सारे क्लियर हो जाएगा इसमें। Attach. Payment. Camera. Voice message. More keyboard op. Editing. Message. Edit box. Window. Camera but voice message button. Double new line. New line. ओह सॉरी। New line. New line deleted. अब ये बताते हैं सेलेक्ट कैसे किया जाता है कोई भी चीज़ें को। ऑन कर सकते हैं। Keyboard hidden. System launcher. सो मुझे कुछ Misho. My files. Page 3 of चलिए 3. माई Phone has one notification. Open camera. Audio lab has one चलिए notification. ऑडियो लैब को हमें सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर हम लोग वो रजिस्टर करेंगे Alt Shift प्लस। Shortcuts. Edit. देखिए हो गया ना। Shelf widgets. Okay. Edit. Settings. Not interested. Remove folder. Not settings. देखो सेटिंग, अब देखो Phone. Chrome. Cam. Off. IV 20 app money. देखो मनी को हम लोग ये करते हैं। Shortcuts. Edit. अब देखो यहाँ एडिट है। Off. G. Off. Window. See less of. Reno's change. Remove. Share. Remove. Not interested. Settings. Not. Share. Uninstall. Remove. Not interested. Settings. Shelf widgets. Edit. Shelf तो यहाँ से widgets. बैक करते हैं कुछ। System launcher.
सो दोस्तों आज का जो वीडियो है वो इसी के ऊपर था, कीबोर्ड के ऊपर। अगर वीडियो लंबी हो गई तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन आप सभी को बताना बनता है हमारा। तो चलिए Off. Tap to pause recording. So, मैं Out of recording list. को Off. Skip ads. यहीं List से tab pause feature to करूँगा। start using it. Windows System UI. रिकॉर्डिंग को पॉज करते हैं यहीं से। Tap to pause recording. Out of list tab. Tap to change. Tap to stop. तो Button. चलते हैं, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। Tap to pause recording. सॉरी ये Tap to stop. Button.